ये साथ में देखो, इसको तोड़ के खाना है। Welcome to Oben Vlog Show. Subscribe my channel. My हाय गाइस, फिर से स्वागत है आप सभी को ओबन ब्लॉग शॉप पे। तो आज हम और मेरा भाई जाएंगे जंगल की ओर लोकल इलायची ढूंढने के लिए। और उसको कहते हैं हम लोग लैंग्वेज से बोगलोक। तो हम दोनों बोगलोक लेने जाएगा। बहुत टेस्टी होता है, इलायची का जैसे होता है, बहुत स्वादिष्ट भी होता है, अंदर बहुत मीठा है। तो आप लोग हम दिखाएंगे और देखते रहिएगा हमारा चैनल पे। बाय। मिल गया फाइनली, इतना सुंदर सा। देखिए, इसको कहते हैं बोगलोक। पता नहीं आप लोग को लैंग्वेज में क्या बोलते हैं। इंग्लिश में आई थिंक, आई डोंट नो, बोल सकता है कार्डमन या इसको इलायची भी बोल सकते हैं। लेकिन इलायची ये नहीं है, लोकल इलायची हो सकता है हमारा अरुणाचल की ओर से। बहुत टेस्ट होता है इसका, अंदर में स्वादिष्ट। हाँ, ये पका है। इसको ऐसे करना है, ऐसे चिल के ओनली। ईश्वरा ईश्वरा सॉरी, ऐसे करना है। मीठा है ये, इसको खाना है। फिर दो, लेकिन ओवर टाइट है, इसलिए हम दाव यूज करेगा। ये नहीं पका है, नहीं होगा सर, ये पका होगा। ये भी नहीं पका है, ये पका है। दूसरा दिखाएगा। बहुत टेस्टी है, देखो इधर टेस्टी तरका कूद के उतर। बोगलोक बोलता है इसको। लाभ रहा मुझे हो चमा हिंदी निमारी को आराम के मैंने गिर पुग गए कुछ तरका नकाते। अल्दे तो अभी लेना शुरू करेगा। अल्दो दो, हम ट्राई करके देखिए। देखो ये बोल तो रहा है, देखिए हम खिला के दे, एक खा के देख लेना। टेस्टी है, देख रहे हो, बढ़िया है। टेस्ट है, देश है, बहुत बहुत टेस्ट है, हमारा देश है। मेरा मुंह में पानी आ रहा है, इसको देखिए खा रहा है। बढ़िया, हम लोग सब लेके ख़त्म करते हैं। रास्ता बहुत तकलीफ है, ठीक ठाक भी नहीं। इलायची इलायची बहुत टक गया। अभी हम पहुंचने वाला है। हाँ, हम लोग का ये ताबियो पहुंचने वाला है। बस्ती पहुंचने के लिए थोड़ा समय लगेगा, ठीक है, आप लोग को दिक्कत रहेगा। ये दीदी खाना निकल रहे हैं खेती में। जंगल जाके बहुत भूख लग रहा है। अरे ये ताबियो हम पहुंच गया, अभी खाना खाएगा। हाँ, बोला रहे क्या खाना निकाल। हम लोग अभी घर वापस जा रहे हैं। बहुत तकलीफ लेने के लिए, जंगल बहुत ऊंचा ऊपर उठना पड़ता है। भाई भाई हम लोग बहुत कष्ट करके लेके आए हैं। हाय गाइस, हम दोनों तक गया। इस वक्त हम दोनों घर वापस जा रहा है। पुलिस कंप्लीट हो गया, हम दोनों ले लिया अभी बोगलोक। बोगलोक बोलेगा ना, आई मीन इलायची और लोकल इलायची। पता नहीं इंग्लिश में क्या, हिंदी में क्या बोलते। मेरा तरफ से हम लोगों ने नीचे से इंग्लिश आई मीन बोगलोक बोलता है। तो हम लोग उसको लेके वापस जा रहे हैं, मेरा भाई और हम दोनों। देख सकते हैं पीछे में हम दोनों बहुत बड़ा लिया, और बहुत टेस्टी भी है और बहुत स्वादिष्ट भी है। आप इसी तरह वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा और बेल आइकन को जरूर दबाएगा। थैंक यू।